ये कुत्ता सांपों का सबसे बड़ा दुश्मन था। हजारों सांपों को मार चुका था। एक दिन वो आराम से बैठा हुक्का पी रहा होता है, तभी एक सांप अपने बच्चों को लेकर उसके इलाके में आ गया। कुत्ता गुस्से से तलवार उठाकर दौड़ता है और सांप को काट देता है। सांप के मासूम बच्चे रोते रह जाते हैं, लेकिन कुत्ता बिना रुके उस सांप की बॉडी को आग लगा देता है। सांप के बच्चे अपनी माँ की मौत का बदला लेने की कसम खाते हैं। अगले दिन वो चुपचाप कुत्ते के घर जाते हैं और कुत्ते की बीवी के सामने मासूम बनकर रोने लगते हैं। कुत्तियाँ बच्चों को रोता देख उन्हें पाल लेती है और अच्छे से खिला पिला कर रखती है। कुछ दिन बाद जब कुत्ता काम से लौटता है, सांप के बच्चे चुपचाप किचन में रखा सिलेंडर लीक कर देते हैं। जैसे ही कुत्तियाँ खाना बनाने जाती है, घर में जोरदार धमाका होता है और कुत्ता जलकर मर जाता है।